अस्सलाम वालेकुम ते वेलकम करना तुसां अपने यूट्यूब ने एक छोटे जे व्लॉग विच। अज मैं आया जी खेतों में ते इधर हो रही है गंदम की कटाई, वो भी रैपर जी मशीन होंगी है उस नज़रिए। तो पहले तो इधर लोग जोड़ा है अपनी गंदम की कटाई करने हाथ नज़रिए, लेकिन हम मशीन आ गई हैं और मजदूरों का काम खत्म हो गया और मशीन चा के दी उन्होंने जगह। तो वो सामने मशीन लगी है, तो मैं नेड़े जाके दिखाना कि मशीन का काम किस तरह होना है और गंदम की कटाई किस तरह होनी है और लोडिंग किस तरह होनी है। माशाल्लाह इस तरह लगना है कि अल्लाह पाक जो है ना सोना ज़मीन चो पैदा किया है, सोना। माशाल्लाह माशाल्लाह। शाटो शाट चलने हैं इधर बच्चों। हाँ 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 हाँ, यकीन करो स्वाद आ जुलना है, स्वाद। उधर लोडिंग हो रही है ट्राली से, ए विक। और ए जो है ना कटाई हो रही है।